अस्सलामुअलैकुम, वेलकम ब्रांड अदर न्यू वीडियो के साथ। मैं शेख इम्तियाज़, ओनर ऑफ यूट्यूब शेख व्लॉग 9662। तो जनाब, आज आपकी खिदमत में ट्रैक्टर की न्यू वीडियो लेके आया हूँ। ओनली ट्रैक्टर फाइनल है शेख व्लॉग 9662। तो आज आपकी खत में बहुत सस्ता और 135 ट्रैक्टर फार सेल लेके आया हूँ। कंडीशन आप लोगों के सामने कुछ इस तरह की फुल लुक देता है और इस तरह की कुछ बैक लुक देता है। टायर जितने भी हैं 7-8 आने साफ़ सुथरे हैं। एक्सेट कंडीशन देख लें। ये कल्टी कुल्टी टॉप लिंक हिच वगैरह कोई साथ नहीं मिलनी, सिर्फ और सिर्फ ओनली ट्रैक्टर मिलेगा। ठीक है, सूखा पक्का ट्रैक्टर है, जेन्युइन ट्रैक्टर है। टूट भाज ट्रैक्टर में बिल्कुल भी नहीं है। सामान साथ बिल्कुल नहीं मिलना, ना ही टॉप लिंक मिलनी है, ना ही ये हिच मिलनी है और सामान मिलेगा ट्रैक्टर के साथ। टायर देख लें, 8-9 आने टायर हैं, साफ है, बेदाग है, छोटे गोल मडगार्ड में है। MF 135 ट्रैक्टर जिस भाई ने चला रखा है या देख रखा है या जिसको पता है 35 लवर जो हैं ये क्या चीज़ है। फ्रंट लुक कुछ इस तरह की देता है, आप देख सकते हैं। फ्रंट लुक इसकी चूल्हा वगैरह, फ्रंट जाली वगैरह 135 वाली शो तो नहीं है, 240 वाला फ्रंट लुक वगैरह है। बैटरी नहीं है इसमें, धक्का स्टार्ट है। शायद मौका पे कोई और बैटरी रख दें मालिक, लेकिन फ़िलहाल की घड़ी इसमें बैटरी नहीं है, धक्का स्टार्ट है। कुछ इस तरह की लुक देता है। टायर शेयर आप देख सकते हैं, धक्का स्टार्ट ट्रैक्टर है। MF 135 बहुत ही अच्छे ट्रैक्टर हैं जनाब। कमाल के ये ट्रैक्टर आए थे, जितने मॉडल आए थे MF 135 के, यहाँ हमारे 240 जनाब। पेटी कंडीशन आप लोगों के सामने देख सकते हैं। पेटी का हल्की फुल्की इसको मोबाइल शोबाइल लीक के, जब मॉडल पुराना है लेकिन बहुत अच्छा साफ़ सुथरा ट्रैक्टर कंडीशन में है। 135 जहाँ हमारे 240 4 लीटर के साथ काम करते हैं, ये 135 वहाँ 2 लीटर के साथ काम करता है। इतना अच्छा और बहुत ही अंटीक चीज़ है MF 135। टूट भज नहीं है इसमें बिल्कुल ही, चलन चलाइयों का बिल्कुल सीधा पदरा है। ठीक है, कोई कमी पेशी नहीं है चलन चलाइयों में मॉडल के हिसाब से। और बाकी इसकी कुछ इस तरह की मेन कंडीशन, गेयर बहुत अच्छा है, इंजन का गेयर बॉक्स का बहुत अच्छा है। और बाकी जो है मैं आपको दिखाता हूँ, इसकी मुकम्मल डिटेल रिव्यू भी देता हूँ, आप लोगों का टाइम वेस्ट भी नहीं करता। गेयर बॉक्स सीट वगैरह रखी हुई है, इसको गेयर बॉक्स मैकेनिकल का भी अच्छा है। और इसकी कंडीशन जो है मैं आपको ओवरऑल दिखाता हूँ। तो उससे पहले जिन्हें अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ट्रैक्टरों के फार सेल न्यू वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पे लाइक कर दें और अच्छा से कमेंट कर दें। ये कुछ इस तरह से करीब की इसकी पिक का टूपों का साफ, हिच वगैरह नहीं मिलनी की अच्छी जैसे भी लगी है, सहियों की मालकों की हिचली मिलनी और शो के पल्ले वगैरह कन्फर्म हैं या नहीं है। बाकी ये ट्रैक्टर जो भी है उनके सामने है, अंडा नक्का टूपों का साफ है। फ्रंट लुक कुछ इस तरह के करीब की, टायर जितने हैं बेदाग हैं, कहीं से कट वगैरह टूटे हैं टायरों में भी। और इन्फॉर्मेशन है मज़ीद मैं आपको देता हूँ, वीडियो पूरी देखने पे आपको सारी डिटेल मिलेगी। ये कौन है, क्या प्राइस है। किसी भाई ने कोई भी ट्रैक्टर ज़र फार सेल करना तो मोबाइल की स्क्रीन पे मेरा नंबर शो हो रहा है, इस नंबर पे मेरे साथ रब्ता, बाकी डिटेल वगैरह जो भी होगी व्हाट्सएप पे बात हो। यूट्यूब पे अपलोड करता हूँ बगैर किसी पैसों के, बगैर लोगों की ट्रैक्टर की वीडियो फार सेल यूट्यूब पे लगा देता हूँ और ख़रीदार भाई जो होंगे वो आपसे रब्ता लेंगे। पेपर जेन्युइन है इसके जनाब। ठीक है, बाकी कंडीशन है आप लोगों के सामने, पेपर जेन्युइन, पेपरों की मालिक की आवाज़ पर जेन्युइन है इसके। ठीक है, बहुत सा ट्रैक्टर है, मुनासिब प्राइस में है। ट्रैक्टरों की मौजूदा कीमत हाल देख कर ये समझ लें कि वज़न के हिसाब से रोटियों और कागज़ों के हिसाब पे मिल रहा हूँ। टायर इंजन बॉक्स मैकेनिकल का बहुत अच्छा, और आप लोगों को रिव्यूअल भी ले चलता हूँ, आप लोगों का वीडियो पूरी देखें। मालिक से ट्रैक्टर आप लेन देन का हमारा कोई तल्लक नहीं होता। 1935 साहब 1900 मॉडल है, MF 135 मैगोसन का ओल्ड मॉडल। नंबर जो लगा हुआ है वो पंजाब नंबर में लिया बखर, ज़िला लिया या बखर, इन 2 सिटियों में से एक सिटी का लगा हुआ है। और प्राइस ही 4,80,000 रुपये।
4,80,000 प्राइस है, मौका पे कमी पेशी बहुत हो जाएगी। जिस भाई की समझ में आ जाए तो मालिक का मोबाइल नंबर स्क्रीन पे शो हो रहा है 0345 040 55 79 मालिक का मोबाइल नंबर है। मालिक से डायरेक्ट रब्ता कर लें, लेन देन का मुअल्लक नहीं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी तो पूरी देखें, लाइक कर दें, इंशाल्लाह मिलेंगे नई वीडियो से।